ऐसा मत करो मेरी जान, लाइफ में कुछ अच्छा करो यार। शाबाश बेटा, बहुत बढ़िया मुन्ना। आप भी बिल्कुल आसानी से नो कॉपीराइट साउंड डाउनलोड कर सकते हैं। सबसे पहले तो आपको आ जाना है क्रोम ब्राउज़र के अंदर। आपको यहाँ पर टाइप करना है माई स्टैंड साउंड। सर्च करने के बाद में इसको ओपन कर देना है। ओपन करने के बाद में आपको यहाँ पर काफ़ी सारे साउंड इफ़ेक्ट आपको जो भी साउंड अच्छा लगे उसके नीचे जो भी टाइप हो रहा है उस पर क्लिक करना है, जिसको भी आपको डाउनलोड करना चाहते हैं। आपको यहाँ पर 2-3 ऑप्शन मिल जाएंगे, शेयर के, कॉपी के, रिपोर्ट के, डाउनलोड के। आप डाउनलोड करना चाहते हैं तो डाउनलोड MP3 पर क्लिक करना है। आपका वो जो साउंड है वो डाउनलोड हो जाएगा। इसके बाद में डाउनलोड पर क्लिक करना है, आपकी गैलरी के अंदर डाउनलोड हो जाएंगे। इसी तरह से आप काफ़ी सारे साउंड इफ़ेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं।